असलामैकम उर्दू बाल भारती जमात सुवाम सबक नंबर तीन आपन सारे खेड़ यानी इसका मतलब है सब साथ में खेलते हैं प्रत्येक चित्रात काय काय गोष्टी ते सांगा गोष्टी गोष्टी सांगा अंगणत मुले चेंडू खेड़ खेड़त होती रोजी एक बसून खेड़ बगत होती फोटो में नजर आ रहा है कि एक लड़की सीढ़ियों पर बैठी है और उसके कुछ दोस्त लोग फुटबॉल खेल रहे हैं अंगनात मुले चेंडू खेलत होती यानि आंगन में बच्चे क्या कर रहे थे गेंद खेल रहे थे और एक रोजी नाम की लड़की है जो दूर बैठे सीढ़ियों पर उनको देख रही थी रोजीची आई अंगनाथ आली ती मनाली रोजी खेला घयाना ती एकटीस बसून है यानी उतने में उसकी माँ आती है और वो बच्चों से कहती है कि मे रोजी को भी खेलने के लिए लो ना वो अकेली बैठी है एक मुलगी मनाली तिचा बरोबर कस खेड़ा तिला नीट चालता ये नहीं हे आइकॉन रोजी आइला आईला व्हाइट ती घर परत गेली यानी उसमें से एक लड़की ने कहा स, उसके साथ में कैसा खेलने का वो सीधे से चलती भी नहीं है हे आइकॉन रोजी रोजी आइला आईला व्हाइट वाट उसकी अम्मी को बुरा लगा ये सुनकर और वो कहाँ चली गई घर के अंदर चली गई रोजी कधी खेळाकडे तर कधी इकडे तिकडे बघू लागली यांनी जो रोजी बैठी ती पर वो कभी खेल को देखती तो कभी इधर उधर देखती कुत्र्याचे एक पिल्लू अचानक रोजीकडे आले रोजीने पिल्लाकडे पाहिले अय्या किती गोडस पिल्लू आहे, आहे हे तिने आईला हाका मारली आई लवकर बाहेर ये ना यानी उस वो जो सीढ़ी पर बैठी थी वहाँ पर एक कुत्ते का बच्चा आया और रोजी ने वो कुत्ते के बच्चे को देखा और कहा वाह कितना कितना प्यारा है ये और उसने हका मार ली यानी उसने उसकी अम्मी को आवाज़ दी जोर से क्या आवाज़ दी कि जल्दी बाहर आओ आई बाहर आली पिल्ला पिला पिलाला पाहले त्या त्याला कुरवे यानी उसकी अम्मी बाहर आई और उन्होंने कुत्ते के बच्चे को देखा आई आपन ही पिल्लू अपने कड़े या रोज़ी मनहाली यानी वो कुत्ते का बच्चा रोज़ी को इतना पसंद आया कि उसने उसकी माँ से कहा कि ये कुत्ते का बच्चा हम अपने पास ही रखेंगे रोज़ी पिल्लू रोजी पिल्लू खूबस खर्च खूब गोड़स आए यानी बहुत अच्छा है ये पिल्लू अपने कड़े ठेऊ हम अपन उसको अपने पास ही रखेंगे तू तीचा बरोबर खेल तू इसके साथ में अच्छे से खेलना तू पिल्ला कड़े लक्ष्य ठेऊ तू उस पर ध्यान दे तू त्याला रोज़ खाऊ पीऊँ पघाल यानी तू उसको रोज खाने पीने के लिए दे मंजेश त्याला तुझे लड़ा बाटेल यानी उसको तेरी अहमियत मालूम पड़ जाएंगी यानी उसको मालूम होगा कि तू उसे कितना प्यार करती है मी तूला मदद करें यानी मैं तेरी मदद करूँगी किसने कहा आई ने कहा उसकी अम्मी ने कहा मुलांसा खेड़ संपला ती आप ती आपसात बबू लागली तो बच्चों का जो खेल था वो ख़त्म हो गया और वो यहाँ वहाँ देखने लगी तेवड़ैत रोजी चे घर कुतरा से आवाज़ आले उतने में रोजी के घर के रोजी के घर के पास अंदर से कुत्ते की चिल्लाने की आवाज़ आई मुला मुलगा मनाला चला आपन रोजी कड़े जाओ यानी उसमें से एक बच्चे ने कहा कि चलो हम रोजी के घर पर जाते हैं त्याचा घर घरी कुतरा पिल्लू आहे यानी उसके घर में एक कुत्ते का बच्चा है ते आपन पाहू चलो हम ये देखते हैं एक मुलगी रोज़ीला मनाली कितनी छान पिल्लू आठून आनलास यानी एक लड़की उसमें से कहने लगी रोज़ी को कि कितना अच्छा है कुत्ते का ये बच्चा कहाँ से लाया अगर ना ही आलिया आलिया अस, रोजी मनाली आ लाया खरीद के नहीं लाया ऐसे ही आ गया। हे, हे पिल्ल्यासाठी आम्ही खऊ आणि खऊ आणू आणि रोज तुझ्याकडे येत जाऊ पिल्ल्याशी आणि तुझ्याशी खेळायला एक मुलगी म्हणाली रोज़ीला आनंद झाले यानी उसके एक उसमें से एक लड़की ने कहा कि अभी हम तेरे पास रोज़ आएंगे उसके साथ में और तेरे साथ में खेलने के लिए और ये सुनकर जो रोज़ी थी वो बहुत ज़्यादा खुश हो गई बरस झाले रोज़ी बरस झाले रोज़ी या पिल्ला मुड़े तुला सगड़ बरोबर खेला मिड़े आई मनाली यानी उसकी माँ ने रोज़ी की माँ ने कहा कि ये कुत्ते की पिल्ले की वजह से तू सबके साथ में खेल सकती है